फ्रेंड्स, कास रोग खांसी को कहते हैं जब गले की खराश से सर्दी जुकाम होने पर खर खर की आवाज आती है और खाए खाए की ध्वनि आती है। कभी सूखी आवाज या खांसी वाली होती है, कभी कफ वाली गीली खांसी होती है। खकारने पर बलगम बाहर निकलता है। कब बाहर निकलता है? तो इसको कास कहा जाता है। जब खांसी किसी दूसरे रोग के बिना शुरू होती है तो उसे खास रोग बोला जाता है। और खांसी के जो सिम्टम्स हैं वो 23 रोगों में पाए जाते हैं। और बहुत से लोग किसी को खांसता हुआ देखकर उसे टीबी का मरीज घोषित कर देते हैं। ये उचित नहीं है। फ्रेंड्स, अगर खांसी की रोकथाम ना की जाए, उसका ट्रीटमेंट ना दिया जाए, तो वह बढ़कर दमा, हिचकी, टीबी, रक्तपित्त आदि रोगों को स्टार्ट करती इन सभी रोगों को स्टार्ट करती है। और ये उन लोगों को होती है जो बहुत ज्यादा धुएं वाले वातावरण मौसम में रहते हैं। मुंह, नाक और गले में धुएं के प्रवेश से जो वात वाहिनियों में शोधन हो जाती है, जिसकी वजह से कास, खांसी आने लगती है। मुंह, नाक, गले में धूल की वजह से भी खांसी आती है। जरूरत से ज्यादा शारीरिक परिश्रम करने से जब वायु की वृद्धि हो जाती है, बात बढ़ जाता है, तब भी खांस होती है, खांसी हो जाती है। छींक को रोकने से भी खांसी हो जाती है। और खाने का वायु मार्ग में चले जाने से भी खांसी हो जाती है। और फ्रेंड्स, कास खांसी के 3 प्रकार हैं। एक तो वातज, नर्वस टेम्परामेंट कफ, लिम्फेटिक टेम्परामेंट कफ, बिलियस टेम्परामेंट कफ। बहुत बार ये होता है कि आप ट्रीटमेंट देते हैं और उसको रिजल्ट को कम मिलता है, तो वहां पे आपका डायग्नोसिस कम है, आपने प्रॉपर तरीके से डायग्नोज नहीं किया है। तो वहां पे आपको पता होना चाहिए कि कौन से कास्ट के क्या सिम्टम्स हैं और क्या आपको ट्रीटमेंट देना है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे नर्वस। नर्वस टेम्परामेंट कफ में ये उन लोगों को ज्यादा होता है जो ठंडी चीजों को ज्यादा खाते हैं।
उन लोगों को होता है जो बहुत ज्यादा मेहनत करते हैं, उन लोगों को होता है जो उपवास रखते हैं, फास्ट रखते हैं। और इसमें सिम्टम्स आपको मिलेंगे पेशेंट को सिर में और पेट में दर्द, मुंह बहुत ज्यादा सूखेगा, खांसी बार बार आएगी और सूखी खांसी आएगी, खांसी बार बार और सूखी खांसी आएगी। ये देना आपको नर्वस टेम्परामेंट में, जहां पे पेशेंट को सूखी खांसी आ रही है, मुंह ज्यादा सूख रहा है, पेट में और सिर में भी दर्द होगा। फ्रेंड्स, बहुत मिरेकल रिजल्ट्स मिलेंगे, टेस्टेड फार्मूलेशन है। इसके आगे हम बात करेंगे बिलियस। बिलियस टेम्परामेंट के पेशेंट को, ये उन लोगों को होता है जो आम्लिक चीजों का ज्यादा सेवन करते हैं, उनको गुस्सा बहुत ज्यादा आता है। सिम्टम्स में आपको मिलेगा छाती में जलन, फीवर, और पीले रंग का वमन भी आएगा पेशेंट को। और खांसी भी आएगी। प्यास बहुत ज्यादा लगेगी पेशेंट को। ये ट्रीटमेंट देना आपको H2L1A3F1S5P4WE D6 में बहुत मिरेकल रिजल्ट्स मिलेंगे फ्रेंड्स आपको। जहां पर पेशेंट को एसिड बहुत ज्यादा बनता है, फीवर भी मिलेगा उस पेशेंट को, मुंह का स्वाद भी बिगड़ा हुआ मिलेगा और खांसी आएगी। ये है बिलियस टेम्परामेंट कफ। इसके आगे हम बात करेंगे लिम्फेटिक टेम्परामेंट कफ।
ये उन लोगों को होता है जो मीठे पदार्थों का ज्यादा सेवन करते हैं, जो फिजिकल वर्कआउट नहीं करते हैं। ये उन लोगों को होता है जिनको लिम्फेटिक टेम्परामेंट, और ये उनको होता है जो अधिक पैदल चलते हैं, अधिक वजन उठाते हैं, और ऐसे पेशेंट को बलगम निकलता है, कफ बहुत ज्यादा निकलता है गाढ़े कलर का। और उनको बार बार ये प्रॉब्लम होती रहती है। इसके साथ साथ उनका नाक बंद, गले में खराश, छींक, ये सारी चीजें भी मिलती हैं। और फ्रेंड, इन्हीं से जाके आगे क्रोनिक क्रोनिक कफ का कारण बनते हैं। अगर इनका इलाज नहीं किया जाएगा तो ये डिजीज क्रोनिक हो जाएंगी, जिससे पेशेंट को बाद में आगे चलकर बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स होंगी। तो फ्रेंड, सबसे पहले ये टेम्परामेंटल कफ आपके सामने होगा, आपके सामने सिम्टम्स आएंगे, तो वहां पेशेंट से आप सिम्टम्स पूछकर उसका ट्रीटमेंट कर सकते हैं।